गले में बहुत दर्द हो रहा है। 2 दिन से रिदा की खांसी और इनकी सुस्ती ने पूरे घर का आराम छीन लिया है। अब खांसी की परेशानी को बोलो बाय बाय। कॉफसोम आईवी सिरप दे झटपट आराम और खांसी का काम तमाम, वो भी सुस्ती दिलाए बिना। रिदा की खांसी और इनकी सुस्ती को कर दिया बाय बाय। अब मुझे मिलेगा आराम। खांसी से निजात कॉफसोम आईवी सिरप के साथ।